गाइस हमारे पास आई है पैशन प्रो की एक BS6 गाड़ी, जिस पे बैटरी चार्ज न होने और लाइट नहीं जलने के कारण इस पे निकला है फॉल्ट कि इस पे बनवे के जो बोल्ट है ये 5 में से एक खुल गया था। इस कारण से उसकी मैग्नेट कॉइल चल गई है और बनवे भी ख़राब हो गई, आप देख सकते हो ये। अब इसको चेंज करेंगे। अगर आपके पास भी ऐसी कुछ फॉल्ट निकलते हैं तो ध्यान दीजिएगा, ठीक है। थैंक यू। ये देखिए।